बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम टू एवरीबॉडी। दिस इज़ द फोर्थ पार्ट ऑफ द वीडियो ऑन द टॉपिक ऑफ मुराबा। इन आर प्रीवियस लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड टू थिंग्स दैट व्हाट इज द डिटेल ऑफ द मुराबा एंड व्हाट काइंड ऑफ द क्लासिफिकेशंस ऑफ द सेल कुड बी विच वर तवालिया मुसवमा मुराबा एंड वन वाज सम अदर नेम। सो एज आई टोल्ड यू अर्लियर इन माई प्रीवियस वीडियो दैट देर आर सर्टेन स्पेसिफिक कंडीशंस विच आर मोर कंसर्न विद द कॉन्ट्रैक्ट और सेल ऑफ मुराबा अलॉन्ग विद अदर कंडीशंस विच वी हैव स्पेसिफाइड इन द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस वीडियो। So along with those conditions, some more conditions applied on the contract of murabaha, or you can say that by murabaha. So what are these? We can enlist them most probably in total number of 8. So one was the very first one is the original price paid by the seller, any additional cost to compute the total cost serving as the basis of the murabaha. So that will be considered as the starting point of the murabaha. What is that? The cost of the good or that object. Number two, the margin of profit charged on the cost so determined, and it will be defined in the deal, and it will be explained to the buyer. So I mean, what is the total cost of the product and what is the profit the seller is being charged on that product. Number three, good to be treated should be real but not necessarily tangible. I mean, there could be the rights and royalties as well. So non-tangible assets can be the part of the murabaha contract. Number four, any currency monetary units cannot be sold through murabaha because the same conditions apply that it could be the source of interest in the deal, and this is prohibited. Okay, number five, credit documents representing debt owed by someone cannot be the subject of murabaha because debt cannot be sold except to the rules of hawala. And even profit taken on the debt is again kind of riba, which is prohibited, strictly prohibited. So credit documents cannot be sold, right? Number six, seller is required to disclose aspects like defects in the product, additional benefits, any rebate which is expected in the future time, and the mode of payment to the original seller and supplier. I mean, this could be possible that this current seller have some credit deals with the original seller. I mean, जो आपको product बेच रहा है उसने भी पीछे जो है वो अभी किसी से उधार लिया हुआ है, तो उस सूरत में भी कुछ situation explain करना ज़रूरी है. And some of the time it could happen कि वो possession उसके पास नहीं है, तो उस सूरत में तो seller जो है वो उस तरह की product को sale भी नहीं कर सकता ना. So number seven, the price once fixed as per agreement and deferred cannot be further increased. I mean, this could not be happened that कि आप इस तरह की deal नहीं कर सकते मुराबा में कि जनाब आप ये product मैं आपको बेच रहा हूँ, मुझे ये 100 रुपये की पड़ी है, आप मुझे 30 दिन में पैसे देंगे और मैं आपको ये 120 की बेच रहा हूँ. अगर आपने 30 दिन में पैसे ना दिए तो मैं आपसे इसके 150 चार्ज करूँगा. तो इस तरह की गुंजाइश मुराबाहा काइंड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में अलाउ नहीं है. ठीक है, इट विल मेक इट अ वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, राइट, बिकॉज इसमें फिर प्रोहिबिशन है किस चीज़ की, उसी इंटरेस्ट की. और हम लोग ये पहले पढ़ चुके हैं कि जब किसी प्रोडक्ट को बेचने के बाद जो पोजेशन है वो ट्रांसफ़र हो जाता है और ऑनरशिप भी ट्रांसफ़र हो जाती है. अब प्रोडक्ट के हवाले से जितने भी एस्पेक्ट्स हैं उसका लायबल जो है वो बायर है, और बायर लायबल है साथ साथ वो अमाउंट देने का सेलर को जो कि कमिटेड की गई है.
अब एक्चुअली ओनरशिप ट्रांसफ़र होगी टुवर्ड द बायर, और जो सेलर है वो अमाउंट ओन करता है टुवर्ड द बायर, ठीक है। तो अब चूंकि अमाउंट ओन करता है इसलिए उसका बढ़ जाना अगेन रिबा की शक्ल इख्तियार कर जाएगा, तो ये अलाउ नहीं है। सो नंबर 8, इट इज़ प्री रिक्विजिट दैट द प्राइस और कॉस्ट पेड बाय द सेलर मस्ट बी एक्सप्रेस्ड इन आइडेंटिकल यूनिट्स सच एज दिरहम्स एंड दिनार्स और स्पेसिफिक आर्टिकल्स ऑफ वेट और मेजरमेंट्स। आई मीन दिस कुड बी पॉसिबल दैट द यूनिट्स आर नॉट आइडेंटिकल इन देयर वेट, इन देयर शेप, इन देयर मोड, इन देयर कलर, इन देयर डिज़ाइंस, एंड दे मे वेरी इन टर्म्स ऑफ देयर कॉस्ट एंड प्राइस एज वेल। सो उस सूरत में ये चीज़ें वाज़े करना और उनको स्पेसिफिक करना भी ज़रूरी है। सो नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या मुराबा जो है उसमें क्रेडिट फैसिलिटी अलाउ है, बिकॉज दिस इज़ द मेन फीचर ऑफ द बैंक्स इन द करंट एरा। सो जैसे हम लोगों ने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि जो इमाम शाफ़ी हैं वो क्रेडिट सेल को परमिटेड तसव्वुर करते हैं, तो ऐसी सेल मुराबा की जिसमें क्रेडिट है इन्वॉल्व है उसे हम लोग मुराबा मुअज्जल बोलेंगे, यानी कि जिसमें पोजेशन तो ट्रांसफ़र हो जाएगा, ऑनरशिप ट्रांसफ़र हो जाएगी बट विद डेफर्ड पेमेंट। सो वी कैन से दैट मुराबा एज एन ऑल्टरनेटिव टू इंटरेस्ट बेस्ड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स अज्यूम्स इम्पॉर्टेंस ओनली व्हेन इट इज़ ट्रांजेक्टेड ऑन अ डेफर्ड पेमेंट बेसिस, राइट। सो इन टुडे टाइम इस्लामिक बैंकिंग पीपल कंसिडरिंग मुराबा मुअज्जल एज एन ऑल्टरनेटिव टू द इंटरेस्ट बेस्ड फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स। सो द टर्म ऑफ पेमेंट्स इन द क्लासिकल मुराबा डिड नॉट नेसेसरी इन्वॉल्व क्रेडिट, दे कुड बी ईदर कैश और क्रेडिट। आई मीन देर इज़ नो कंपल्शन ऑफ कैश कैश, इट कुड बी ऑन क्रेडिट बेसिस एज वेल। इट मे बी पॉइंटेड आउट दैट द लीगैलिटी ऑफ द पोस्टपोनमेंट ऑफ पेमेंट इज़ वन ऑफ द जनरल फीचर ऑफ लॉफुल सेल्स। सो इफ इट इज़ लॉफुल इट कैन बी इंक्लूडेड इन टू द मुराबा काइंड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। एंड फॉर दिस टर्म बाय मुअज्जल रेफर्स टू सेल ऑफ गुड्स और प्रॉपर्टी अगेंस्ट डेफर्ड पेमेंट्स ईदर इन अ लमसम और इंस्टॉलमेंट्स। आई मीन दिस इज़ एप्लीकेबल और दिस इज़ अलाउ और परमिजिबल दैट समबडी सोल्ड यू प्रोडक्ट वाइल टेलिंग यू इट्स कॉस्ट एंड वाइल टेलिंग यू इट्स प्रॉफिट मार्जिन एंड मेक अ कमिटमेंट विद यू कि आप उसे 30 डेज में पैसे देंगे या हर 30 डेज बाद इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में वो पैसे देते रहेंगे। सो इफ वी बंच विद द मुराबहा बाय मुअज्जल वुड मीन सेल विद एन एग्रीड प्रॉफिट मार्जिन ओवर द कॉस्ट प्राइस अलॉन्ग विद डेफर्ड पेमेंट्स। सो ये वही बात है जो मैंने अभी आपसे कही कि अगर हम लोग इसको डेफर्ड पेमेंट के साथ इस तरह की सेल करेंगे तो ये मुराबा मुअज्जल कहलाएगा। नाउ देयर कुड बी अ क्वेश्चन अराइजेज दैट व्हाट इज़ द पॉसिबल स्ट्रक्चर ऑफ द मुराबा इन टर्म्स ऑफ इस्लामिक बैंकिंग। सो लेट्स मूव टू दैट टॉपिक। सो वी कैन फाइंड द पॉसिबल स्ट्रक्चर्स ऑफ मुराबा इन टू द लिटरेचर और इन टू द बुक्स ऑफ इस्लामिक फाइनेंस। वन पॉसिबल सोल्यूशन इज़ दैट बैंक्स में इस्टेब्लिश स्पेसिफिक पर्पज कंपनीज टू अंडरटेक ट्रेडिंग एंड लीजिंग एक्टिविटीज़। सो इससे मुराद ये है कि बैंक इस मुराबा काइंड ऑफ फैसिलिटी को ऑफर करने के लिए एक इंडिपेंडेंट कंपनीज जो हैं उनको रजिस्टर करवाएं और वो कंपनी ऑन द बिहाफ ऑफ दैट इस्लामिक बैंक की तमाम डील्स करें। दिस कुड बी वन पॉसिबल सोल्यूशन। अलॉन्ग विद दैट ऑप्शन वी कैन फाइंड अनदर स्ट्रक्चर इन विच द स्टाफ विद रेलेवेंट स्पेशलाइज्ड एक्सपर्टीज मे बी एंट्रस्टेड द जॉब ऑफ ट्रेडिंग इन गुड्स सो एज टू फुलफिल द शरिया एसेंशियल्स ऑफ
मुराबहा मुअज्जल। तो बैंक इस तरह के लोगों को हायर भी कर सकता है और उनको इस तरह की ड्यूटीज़ असाइन की जा सकती हैं कि वो मुराबहा मुअज्जल के तमाम फंक्शंस को मॉनिटर करें, ऑर्गेनाइज करें, मैनेज करें, इन्वेंट्रीज होल्ड करें ऑन द बिहाफ ऑफ द रिक्वायर्ड डिमांड। बट अगेन देर आर सर्टेन क्वेश्चंस नीडेड टू बी एड्रेस। सो इफ वी कंक्लूड, वी कैन से दैट देर कुड बी थ्री पॉसिबल ऑप्शंस एज फार एज द पॉसिबल स्ट्रक्चर ऑफ मुराबहा इज कंसर्न। नंबर वन इज़ द डायरेक्ट ट्रेडिंग बाय द बैंक मैनेजमेंट। आई मीन देर इज़ नो थर्ड पार्टी, देर इज़ नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ एनी अदर एजेंट, बैंक विल डू इट बाय इटसेल्फ। सो इट इज़ द मोस्ट आइडियल ऑप्शन विद रिस्पेक्ट टू फुलफिलमेंट ऑफ मुराबहा एसेंशियल्स, आई मीन वट एवर द कंडीशंस आर। बट इन्वॉल्विंग द बैंकर्स इन रिटेल ट्रेडिंग बिजनेसेस कुड लीड टू अ लॉट ऑफ मैनेजेरियल प्रॉब्लम्स एंड ओपन द डोर टू करप्शन, राइट? सो दिस इशू कैन बी रिजॉल्व थ्रू इंट्रोडक्शन ऑफ इफेक्टिव इंटरनल कंट्रोल्स। यस, बैंक कुड परचेज एनी हाई वैल्यू एसेट और स्पेसिफिक गुड्स विद ट्रेडमार्क्स इन इन बल्क फॉर बिल्डिंग इन्वेंट्री एंड सेल टू इट्स क्लाइंट ऑन अ कॉस्ट प्लस बेसिस। फॉर एग्जाम्पल, यू मे टेक एन एग्जाम्पल दैट अ बैंक्स सब्सिडरी डीलिंग विद एग्रीकल्चरल फाइनेंस मे परचेज फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स एंड प्रोवाइड देम टू फार्मर्स ऑन द बेसिस ऑफ मुराबहा थ्रू डीलर्स। सो इन दिस केस देर विल बी अ होलसेल बिजनेस बाय द बैंक एंड एनी एडिशनल बेनिफिट वुड बी दैट द बैंक सेल प्राइस कुड बी क्लोजर टू द कैश मार्केट प्राइस एंड इन दिस केस इस्लामिक बैंक कैन यू नो परफॉर्म और वर्क बेटर। द सेकेंड फॉर्म ऑफ द पॉसिबल स्ट्रक्चर ऑफ द मुराबा है इज़ दैट बैंक परचेजेस थ्रू अ थर्ड पार्टी एजेंट। सो आई मीन ए थर्ड पार्टी इज़ इन्वॉल्व इन मेंटेनिंग इन्वेंट्री और टू परचेज अकॉर्डिंग टू द क्लाइंट्स रिक्वेस्ट फॉर मुराबा ऑपरेशंस। दिस स्ट्रक्चर ऑफ मुराबा इज़ मोस्ट लाइकली टू अकम्पलिश द शरिया रिक्वायरमेंट्स ऑफ टेकिंग पोजेशन एंड कमर्शियल रिस्क बाय द बैंक फॉर पीरियड बिटवीन द परचेज ऑफ द एसेट्स फ्रॉम द सप्लायर एंड देयर सेल टू द क्लाइंट ऑन मुराबा। आफ्टर परचेज फ्रॉम द सप्लायर, बैंक स्टैंड लायबल इफ एनीथिंग गोज रॉन्ग अनटिल हैंडलिंग द एसेट ओवर टू द मुराबा क्लाइंट। द कस्टमर कैन नॉट गारंटी द रिस्क ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द गुड्स बिकॉज द सेफ्टी ऑफ द गुड इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ऑनर दैट इज बैंक। सो बैंक कैन मिटिगेट दिस रिस्क बाय स्टिपुलेटिंग टू गेट अ डिलीवरी एट देयर गुडाउंस। एंड फॉर द लेटर अरेंजमेंट द पैकेज वुड कंप्रोमाइज एन MOU एंड विच कुड बी नोन एज एन एग्रीमेंट टू सेल द क्लाइंट्स विच कुड बी अ क्लाइंट्स रिक्वेस्ट एंड प्रॉमिस दैट ही विल परचेज द स्पेसिफिक कमोडिटी फ्रॉम द बैंक एंड इट मे ऑल्सो इंक्लूड अ स्टिपुलेशन अबाउट द प्रॉफिट मार्जिन टू बी टेकन बाय द बैंक एंड इफ पॉसिबल द सेल प्राइस दैट विल इंक्लूड द कॉस्ट प्राइस द कॉन्ट्रैक्ट प्राइस एंड द पेमेंट डेट। फॉर द प्रॉफिट मार्जिन द बैंक मे इंडिकेट एट दिस स्टेज एनी रेफरेंस रेट प्रोवाइडेड अ डेफिनेट प्राइस इन इज स्टिपुलेटेड एट द टाइम ऑफ एग्जीक्यूशन ऑफ मुराबा। द सेल डीड, द प्रोमिसरी नोट एंड थिंग्स ऑफ ऑल ऑफ दीज थिंग्स कैन बी मैंशन, राइट? द नंबर थर्ड इज द मुराबा थ्रू द क्लाइंट एज एजेंट। बट डियर स्टूडेंट्स, डू रिमेंबर वन थिंग दैट लॉट ऑफ स्कॉलर्स हैव रिजर्वेशंस ऑन दिस मोड। देखें, अगर आप अपने क्लाइंट को कहेंगे कि जनाब आप अपने क्लाइंट को ही अपना एजेंट बना लेंगे, तो जिस तरह आजकल अक्सर बैंक भी कर रहे हैं कि जनाब आप अपनी जाके गाड़ी पसंद करें और या आप गाड़ी ख़रीद लें और आप उसकी पेमेंट अपने पास से बैंक को जमा करवाएं, बैंक वो ही गाड़ी फिर आपको फाइनेंस कर देगा, तो ये तो एक तरह की टू टाइम सेल हो गई ना बिटवीन टू पार्टीज़। एक तो इसे हम ड्यूअल सेल भी कहते हैं और ये इस्लामिक कानून के लिहाज से अलाउ नहीं है, ना ही इखलाकी तसव्वुर की जा सकती है। और दूसरी बात ये कि
कि अगेन ये करीब है उस सूरत के कि कस्टमर आपका जो आपका क्लाइंट है वो आपका एजेंट बन के जाके प्रोडक्ट पसंद करे और आप उसकी उस प्रोडक्ट को एक्सेप्ट करते हुए अपनी तरफ से पेमेंट रिलीज कर दें उस सेलर को, जबकि वो पोजेशन आपके पास नहीं है, जबकि वो एसेट बैंक के ओनरशिप में नहीं है। तो ये तो एक तरह का हवाला हो गया ना कि बैंक अपने क्लाइंट के बिहाफ पर सेलर को उसकी पेमेंट कर रहा है और बाद में जो क्लाइंट है वो अपने बैंक को इंस्टॉलमेंट पर पेमेंट देने का पाबंद है। तो ये एक तरह का रिबा की शक्ल इख्तियार कर जाता है और इसके ऊपर स्कॉलर्स को रिजर्वेशंस भी हैं। सो वन इम्पॉर्टेंट थिंग हेयर आई वुड लाइक टू डिस्कस विद यू पीपल दैट डू रिमेंबर दैट करंट मोड ऑफ फाइनेंसिंग इन इस्लामिक बैंक इज़ अ लिटिल बिट क्वेश्चन। तो और किसी हद तक ये बात तसव्वुर की जा सकती है कि अल्फाज का सिर्फ हेर फेर है और इन प्रैक्टिस एक्चुअली जो हो रहा है वो बैंक सिर्फ और सिर्फ यूँ कह लें कि अल्फाज का बदलाव करके फिर वही काम कर रहे हैं जिसकी ममानियत है। सो हम लोग अपने लेटर जो वीडियो लेक्चर उसमें देखेंगे कि वो कौन कौन से सर्टेन इश्यूज हैं जिनका ताल्लुक मुराबहा के साथ है और वो किस तरह से प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। आई होप दिस वीडियो अगेन इससे आपको कुछ सुनने के बाद फ़ायदा हुआ होगा और अगर आप मज़ीद डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो आई विल रिकमेंड कि आप मोहम्मद अयूब साहब की बुक ऑन रेलेवेंट टॉपिक को एक दफ़ा डिटेल से पढ़ें। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जी इश्यूज़ ऑन मुराबहा के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़ एंड जज़ाकअल्लाह।